आज हम आपके लिए सर्दी या सूखी खांसी ठीक करने के लिए घरेलू नुस्खा लेकर आए हैं जो काफ़ी फायदेमंद होता है। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने इसके लिए 1 चम्मच हल्दी ली है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल वो एंटीवायरल गुण होते हैं जो इसे खास बनाते हैं। आयुर्वेद में इसे गुणकारी औषधि माना गया है। ये पुरानी से पुरानी खांसी को ठीक कर सकता है। हल्दी का उपयोग खांसी को ठीक करने में लाभदायक होता है। ये गले में होने वाले दर्द में भी लाभ पहुंचाता है। आधी छोटी चम्मच काला नमक लेंगे। काला नमक खांसी, जुकाम, नाक बंद होने पर या गले पे खराश होने को ठीक करने में काला नमक भी काफी मदद करता है। इसके बाद हम आधा चम्मच देसी घी लेंगे। गाय का शुद्ध देसी घी लेना, अगर नहीं हो तो नॉर्मल देसी घी भी ले सकते हैं। ये गले में चिकनाई पैदा करता है जिससे गले की खराश और खांसी की समस्या से राहत मिलती है। मैंने शहद लिया इसके लिए। आधी चम्मच हम शहद लेंगे। ये डाबर हनी है, आप कोई भी हनी ले सकते हो। आधे चम्मच से थोड़ा सा कम है। सर्दी जुकाम से जुड़ी बीमारियों में शहद का सेवन भी काफी फायदेमंद होता है। मैंने शहद डाल दिया। अब सबको अच्छे से मिक्स करना है हमें। और चम्मच की सहायता से भी कर सकते हैं या फिर ऐसे उंगली से भी कर सकते हैं। पहले धीरे धीरे मिक्स करें। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप इसे दिन में 3-4 बार ले सकते हैं। इसको लेने के बाद 2 घंटे तक पानी बिल्कुल भी नहीं पीना। अगर आप इसे रात में लेते हैं सोने से पहले तो ये बहुत अच्छा है। रात में ये बहुत ही फायदा करता है। ये देखिए हमारा घरेलू नुस्खा बनके तैयार है। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक यू।